Please click red subscribe button. तो इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है रफ़ी साहब के अंदाज को पेश किया कैलाश जी ने, और आइए इसके बाद पेश करते हैं मुकेश चंद्र माधव साहब का एक बहुत ही रोमांटिक अंदाज। मुकेश साहब ने जहां दर्द भरे गीतों को बड़ी ही खूबसूरती से निभाया है, वहीं रोमांटिक अंदाज भी मुकेश साहब के बहुत ज़्यादा लोकप्रिय रहे हैं, संगीत प्रेमियों ने बहुत ज़्यादा सराहा है। तो उन्हीं का एक लोकप्रिय अंदाज आप सबके बीच पेश करते हैं। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है। मुकेश जी की आवाज़ को लेकर आप सबके बीच बड़े ही शिद्दत और सलाहियत के साथ कैलाश जी बोरकर। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हंसती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हंसती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ। मुझसे पहले कितने शायर आए और आकर चले गए, कुछ नगमे गाकर चले गए, कुछ आहें भर कर चले गए। वो भी एक पल का किस्सा थे, मैं भी एक पल का किस्सा हूँ, कल तुमसे जुदा हो जाऊंगा, जो आज तुम्हारा किस्सा हूँ। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हंसती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ। कल और आएंगी नगमों की खिलती कलियां चुनने वाले, मुझसे बेहतर कहने वाले, तुमसे बेहतर सुनने वाले। कल मुझको कोई याद करे, कोई मुझसे फरियाद करे, मशरूब जमाना मेरे लिए क्यों वक्त अपना बर्बाद करे। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हंसती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हंसती है, पल दो पल मेरी जवानी है। मैं पल दो पल का शायर